फरमान है इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अब इस्लाम ही चलेगा दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए। अच्छा, इस्लाम क्या है? तो हम अल्लाह के रसूल से ही पूछ लेते हैं। एक शख्स आए, जिब्रील इंसानी शक्ल में आकर कहने लगे या रसूल अल्लाह मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? तो अब देखिए, आपने कहा इस्लाम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही देना, नमाज़ पढ़ना, ज़कात देना, रोज़ा रखना और अल्लाह के